आजकल मैं अपनी सारी सब्जियां जो है वो ऑनलाइन ही ऑर्डर करती हूँ। लेकिन सब्जियां तो ठीक है, बहुत अच्छी आती हैं, बट प्याज वगैरह का साइज़ जो है वो बहुत बड़ा वो लोग भेज देते हैं और हमें उतने की ज़रूरत नहीं होती है। सब्जी काटते वक्त या फिर सलाद वगैरह में खाने के लिए हमें प्याज की ज़रूरत होती है और हमारा जो आधा प्याज है वो वेस्ट हो जाता है। तो उसका एक बहुत ही अच्छा सा हैक मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। आपको जो बची हुई प्याज है, आधी प्याज, आप उसके ऊपर में ऑयल जो है उसके सरफेस पे आप लगा लीजिए और आप किसी भी बर्तन में, किसी भी प्लेट में करके आप उसको इस तरह से रख दीजिए और आप इसको फ्रिज में 2 दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं और नेक्स्ट 2 डेज के लिए आप इसको कभी भी यूज़ कीजिए। आप देखेंगे कि आपकी जो प्याज है वो कम्प्लीटली फ्रेश बनी रहती है इस तरह से।